Havelock. One of the most beautiful places in India, Havelock is known for its clear blue waters and beautiful orange skies, sometimes both. इस वीडियो में I'll be giving you a two-day itinerary for Havelock, all the while showing you the vibes and beauty of this amazing place. We will be covering how to reach Havelock, all the places you can visit here, all the activities you can do here, how to get the perfect beach resort and few other things. And most importantly, I'll be sharing some awesome tips so that you can get the best out of these views and experiences. So how to reach Havelock? किसी भी major Indian airport से आपको Port Blair के लिए direct flight मिल जाएगा. Port Blair is the capital of Andamans. यहाँ से आपको ferry मिल जाएगा जो आपको Havelock Island तक पहुँचाएगा. Ferry के लिए 2-3 options है. ग्रीन ओशियन, गवर्नमेंट फेरी, मक्रूज एट्सेट्रा. ज़्यादातर फेरीज में आपको बाहर जाना अलाउड नहीं है, सो यू विल हैव टू सी द व्यू थ्रू द विंडो, विच इज़ जस्ट फाइन. सो डोंट स्ट्रेस टू मच ऑन द सीट्स. और Havelock में उतरते ही आपको पता चल जाएगा कि यू हैव कम टू अ वेरी डिफरेंट प्लेस. दिस इज समथिंग डिफरेंट. सो वेलकम टू स्वराज द्वीप और Havelock. यहाँ पहुँच के अपने होटल में चेक इन करिए, एक स्कूटर रेंट करिए एंड देन लेट अस एक्सप्लोर Havelock. Havelock इज बेस्ट एक्सप्लोर्ड इन अ स्कूटर बिकॉज इट्स नॉट अ वेरी बिग आइलैंड एंड इज प्रेटी ईजी टू मूव अराउंड. Havelock जेट्टी से रोड जाता है Havelock मार्केट या चौक की तरफ, जहाँ से लेफ्ट वाला रोड जाता है काला पत्थर बीच तक एंड राइट वाला रोड जाता है राधानगर बीच तक. सो अभी हम जाएंगे राधानगर बीच, विच हैज बीन अवार्डेड एशियाज मोस्ट ब्यूटीफुल बीच. अभी तो कोई बीच देखा भी नहीं था एंड आई वॉज ऑलरेडी इन लव विद दिस आइलैंड. इट्स सो ब्यूटीफुल, इट्स वेरी ग्रीन, इट्स लाइक अ ट्रॉपिकल पैराडाइज. वन इंपॉर्टेंट टिप गाइस, सनराइज और सनसेट के टाइम्स रखना अपने पास बिकॉज यू विल बी चेजिंग द सन क्वाइट अलॉट हियर. राधानगर बीच के रास्ते में आपको Havelock का इकलौता पेट्रोल पंप मिलेगा, पेट्रोल भरवा लीजिए क्योंकि बहुत एक्सप्लोर करना है अभी. एज यू आर हेडिंग टूवर्ड्स राधानगर बीच, यू विल सी योर सराउंडिंग्स चेंजिंग फ्रॉम स्मॉल सेटलमेंट्स टू डेंस फॉरेस्ट. द एंट्रेंस टू राधानगर बीच इज वेरी ब्यूटिफुल एंड इज डॉटेड विद दीज टॉल ट्रीज. येस, दिस कुड बी एशियाज मोस्ट ब्यूटिफुल बीच, बट होल्डिंग दैट टैग मीन्स कि आपको यहाँ पे भीड़ तो मिलेगी. Despite this crowd, I would strongly suggest you, अगर आप free हो sunset के time पे, तो राधानगर beach जाइए and sunset देखिए. And guys, this was the most beautiful sunset I had ever seen. क्योंकि इसमें एक ही view में आपको forest, beach, पानी और sun सब दिख रहा है. And the sun is also setting behind an island. This landscape is one of a kind. And look at those waves. It's one clean wave forming across the entire beach. And these waves are coming one at a time. It's so aesthetic, to say the least. अगर थोड़े बादल होते sky में तो मस्त colorful हो जाता, तब तो अलग ही level crazy लगता. So if you are lucky, आपको कुछ ऐसा भी देखने को मिल सकता है. That's why I say, never miss a sunset here. And believe me guys, no camera could have done justice to the sunset that we witnessed with our own eyes. So अभी sunset के बाद we will go to Havelock jetty for night kayaking. So this is Havelock jetty. Abhi sunset ho chuka hai and we are waiting here for night kayaking. Night kayaking is best done when there is no moon, but hamare time pe full moon tha. So sunset hote hi moon ke rise hone se pehle hum night kayaking ke liye nikal gaye, kyunki night kayaking ka main purpose is seeing bioluminescence. Bioluminescence mein pani mein phytoplanktons glow karte hain. And you can expect something like this. So the darker it is, the better you can see this phenomenon. The feeling of being surrounded by endless water in absolute dark was very exciting. Night kayaking ke baad shore wapas aate waqt,
मून राइज हो चुका था एंड वी सॉ द फुल मून इन इट्स फुल ग्लोरी। उसके बाद आप अपने होटल में रिटर्न करिए, देन टेक सम रेस्ट बिकॉज वी नीड टू वेक अप अर्ली टू सी द सनराइज एट काला पत्थर। सनराइज होने से लगभग आधे घंटे पहले काला पत्थर पहुंचिए, क्योंकि सन के आने के पहले के व्यूज कुछ ऐसे हैं। और काला पत्थर का सनराइज बहुत सुंदर है। जैसे जैसे सन ऊपर आता है, द ब्यूटी शिफ्ट्स फ्रॉम द ऑरेंज स्काई टू द ब्लू वाटर्स, एंड दैट इज व्हेन यू रियलाइज व्हाट अ ब्यूटीफुल प्लेस। सनराइज देखने के बाद काला पत्थर के मार्केट में अपना खाना पीना करिए। उसके बाद जब आप वापस जाओगे, देन यू विल सी कि जिस रोड पे आप आए थे वो कितना सुंदर है। इट रन्स ऑल अलोंग द कोस्ट फॉर अ वेरी लॉन्ग डिस्टेंस एंड इज डॉटेड विथ लिटिल प्राइवेट बीचेस दैट यू कैन एक्सप्लोर। सो इस रोड को डेफिनेटली एक्सप्लोर करिएगा। काला पत्थर एंड इट्स सराउंडिंग्स इज माई पर्सनल फेवरेट प्लेस इन हैवलॉक। बट अभी हम चलते हैं अपने नेक्स्ट एक्टिविटी के लिए, विच इज स्कूबा। So we are leaving for scuba. So what we are doing is a boat dive and not a shore dive. So shore dive में आप शोर से चलते हुए पानी में अंदर जाओगे and depth will increase gradually. और boat dive में आपको boat से अपने dive location पे ले जाया जाएगा, then you enter the water like this. Don't worry, आप सीधे पानी के अंदर नहीं जाओगे, you will float there and you can take your own time to go inside water. बोट डाइव इज मच कॉस्टलियर दैन शोर डाइव। शोर डाइव आपका 1500 से 2000 रुपये में हो जाएगा, बल्कि वहीं पे बोट डाइव के लिए दे चार्ज यू अबाउट 5000 रुपीज। सो लेट्स सी इफ दैट इज वर्थ इट। इट डेफिनेटली वॉज, टू रीजन्स। पहला, बोट डाइव में आपको लोग कम मिलेंगे, सो यू विल गेट अ बेटर व्यूइंग एक्सपीरियंस। और दूसरा, शोर डाइव में आपको मोस्टली डेड कोरल्स ही मिलेंगे, क्योंकि शोर डाइव साइट्स आर मोर क्राउडेड and corals are very delicate, even if you touch them they die, so crowded places tend to have more dead corals. Balki in a boat dive you will see lot more live corals like this. Shore dive ho ya boat dive, dono mein hi aapki training shallow waters mein hi hogi. Aapka about 30-40 minutes ka dive hoga and training wagera mila ke lagbhag 3 ghante lag jayenge aapko yahan. And guys, ek alag hi duniya dekhne ko milegi yahan pe. Finding Nemo has never been easier. और guess करो यहाँ पे कैमरा से कौन छुप रहा है? I'll give you a hint. That's not a blinking eye, but a beating heart. Yes, it's an octopus. It's a totally different world out there. अंडमान आ रहे हो तो स्कूबा is a must. And it's not at all difficult to do. And you don't need to know swimming for it. एंड जैसा आप देख सकते हो, आपके साथ एक गाइड हमेशा रहता है। स्टिल अगर आपको स्कूबा से डर लगता है, देन आई हैव अनदर ऑसम एक्टिविटी फॉर यू, जहाँ पे आप ऐसा ही मरीन लाइफ और लाइव कोरल्स देख सकते हो, बट इन अ वेरी इजी एंड कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट। स्कूबा के लिए आप जितना जल्दी जा सकते हो उतना अच्छा है, क्योंकि सुबह के टाइम पे पानी भी ज़्यादा क्लियर होता है एंड आपको मरीन लाइफ भी ज़्यादा देखने को मिलेगा। स्कूबा के आउट ऑफ द वर्ल्ड एक्सपीरियंस के बाद अपने रिजॉर्ट वापस आइए, खाना वाना खाइए एंड देन रिलैक्स करिए। एंड बिफोर आई टेल यू कि आपको बीच रिजॉर्ट कौन सा बुक करना चाहिए, चेक आउट दिस क्लिप। सो ये रहा हमारे रिजॉर्ट का बीच। अभी हाई टाइड है, फुल मून भी है, तो पानी एकदम आगे तक आ गया है। कल जब हम शाम को आए थे तो वहाँ पे एंड में था, अराउंड 20-25 मीटर दूर। बट या लुक्स प्रेटी कूल नाउ। सो लाइक यू सॉ गाइस, सेम प्लेस का हाई टाइड और लो टाइड में कितना डिफरेंट लुक हो सकता है। सो कीप द टाइड टाइमिंग्स विथ यू। ऑल्सो प्राइवेट बीचेस भले ही हो इन मोस्ट ऑफ द रिजॉर्ट्स, इन मोस्ट ऑफ देम यू वोंट बी एबल टू स्विम, क्योंकि रॉकी होता है या मैंग्रोव्स होते हैं। ऑन दैट नोट, अगर आपको एक बढ़िया बीच वाला रिजॉर्ट चाहिए तो गोविंद नगर और विजयनगर बीच के अलॉन्ग अपना स्टे बुक कराइए। यहाँ पे बहुत रिजॉर्ट्स है जो इन बीचेस को शेयर करते हैं। और देखिए आप पानी में कितना अंदर तक जा सकते हो। Still, it's so shallow.
एंड अगर आप मेरी मानो तो सीधे सीधे डॉल्फिन बीच रिजॉर्ट में बुक कराइए, क्योंकि यहाँ के रूम्स भी बहुत सेक्सी है एंड बीच भी बहुत सुंदर है। और क्योंकि ये एक गवर्नमेंट रिजॉर्ट है तो इट्स मच चीपर देन अदर रिजॉर्ट्स आउट देयर। हाईली रिकमेंडेड। और एक बोनस ये है कि इस बीच से भी आपको बहुत सुंदर सनराइज देखने को मिलेगा। अगर इस दौरान आपको टाइम मिलता है तो एक बार दोपहर में भी राधानगर बीच जरूर जाइए, बिकॉज इट्स अ टोटली डिफरेंट लुक देन। एज यू कैन सी द वाटर इज सो ब्लू एंड द सैंड इज सो वाइट। सो दिस इज माई मोस्ट इंपॉर्टेंट टिप फॉर हैवलॉक और इन जनरल फॉर अंडमान्स। बस सनराइज और सनसेट में ना उलझे रहिए, दिन में भी बीचेस को विजिट करिए, क्योंकि इट्स अ टोटली डिफरेंट लुक देन। एंड इफ यू आर कमिंग हियर टू सी ब्लू टर्कोइज वाटर्स, देन मिड डे इज द बेस्ट टाइम। इफ यू आर वरीड अबाउट द हीट, देन इतनी गर्मी होती नहीं है एंड हैवलॉक में हर बीच में ही आपको फॉरेस्ट मिल जाएंगे, सीटिंग एरियाज मिल जाएंगे, वेर यू कैन जस्ट सिट बैक एंड एंजॉय द ब्लू सी इन फ्रंट ऑफ यू। उसके बाद वील गो टू समथिंग डिफरेंट, विच इज अ बीच साइड रेस्टोरेंट एंड ऑफर्स अ वेरी यूनिक मेन्यू। एंड इफ यू वॉन्ट टू हैव सम रियली टेस्टी सी फूड, देन डेफिनेटली चेक आउट JK रिजॉर्ट। एज फॉर द बेस्ट टाइम टू विजिट अंडमान्स, आप मॉनसून छोड़ के कभी भी आइए यहाँ पे, क्योंकि मॉनसून में क्लाउड कवर की वजह से ना आपको अच्छे सनराइज और सनसेट दिखेंगे और ना आपको ब्लू पानी दिखेगा। बाकी प्लेसेंट क्लाइमेट के लिए आप अक्टूबर से मार्च के बीच कभी भी आ सकते हो। टुडे इज योर लास्ट डे इन हैवलॉक। प्रोबेबली बाय नाउ यू आर ऑलरेडी फीलिंग कि इतना टाइम काफ़ी नहीं है एंड अभी और रहना है, बट शाम को शायद आपकी फेरी होगी। सो लेट्स गो टू एलिफेंट बीच, हैव सम फन एंड रिटर्न बिफोर द फेरी। एलिफेंट बीच पहुंचने के दो रास्ते हैं। आप हैवलॉक जेटी से फेरी लेके भी पहुंच सकते हो, या फिर आप एक 2 किलोमीटर का ट्रैक करके भी पहुंच सकते हो। इस ट्रैक का स्टार्टिंग पॉइंट आपको राधानगर बीच के रास्ते में मिलेगा। ट्रैक के लिए आपको 500 रुपीज़ में गाइड मिल जाएगा। आई वुड रिकमेंड यू टू कीप अ गाइड, क्योंकि रास्ते में डिवोशंस आते हैं। सो इस ट्रैक में आप एक विलेज को पास करोगे, जिसके बाद आप इन फॉरेस्ट के थ्रू जाओगे। देन यू विल बी रीचिंग द मैनग्रोव फॉरेस्ट। दीज फॉरेस्ट वर डिस्ट्रॉयड इन द सुनामी ऑफ 2004 एंड आफ्टर दैट यू विल रीच द एलिफेंट बीच। अराउंड 30-40 मिनट लगते हैं ट्रैक कम्प्लीट करने के लिए एंड द ट्रैक इज़ फेयरली ईजी। एलिफेंट बीच सुबह के 9 से शाम के 3 बजे तक खुला रहता है। इस टाइम में आपको यहाँ पे खाने पीने का, वॉशरूम्स, चेंजिंग रूम सब मिल जाएगा। बट दिस बीच इज़ मेनली नोन फॉर इट्स वाटर एक्टिविटीज़। अगर आपको वाटर एक्टिविटीज़ करने हैं देन आपको यहाँ आना पड़ेगा। जैसा आप देख सकते हो बीच ऑलमोस्ट खाली है, बट अभी थोड़ी देर में देखना कितनी भीड़ लग जाएगी। आई वुड रिकमेंड कि आप 8:30 बजे ट्रैक स्टार्ट करो, ताकि 9 बजे तक ही आप पहुँच जाओ, ताकि आपको बेटर व्यूज मिले एंड मोर इम्पोर्टेंटली आपका वेटिंग टाइम कम हो वाटर स्पोर्ट्स के लिए। ऑल्सो अगर आप 9 बजे पहुंच जाओगे देन यू विल बी इन द फर्स्ट बैच फॉर सी वॉक। सो आपको एकदम क्लियर पानी मिलेगा। सी वॉक इज हैंड्स डाउन द बेस्ट एक्टिविटी हियर एंड दिस इज द ओनली प्लेस इन इंडिया जहाँ पे आप सी वॉक कर सकते हो। बिसाइड्स दैट यहाँ पे जेट स्कीइंग, पैरासेलिंग, स्नॉर्कलिंग, बनाना बोट राइड वगैरह भी होता है। सो सी वॉक, जिसके लिए हमें वहाँ जाना पड़ेगा। सी वॉक उन लोगों के लिए बहुत सही है जिनको स्कूबा करने से डर लगता है। इसमें यू वेयर दिस हेलमेट एंड इन पाइप्स के थ्रू उसमें एयर सप्लाई होता है। सो बिलीव मी गाइस, इट इज जस्ट लाइक ब्रीदिंग ऑन लैंड। इट्स वेरी सिंपल एंड डन इन एन एनक्लोज्ड स्पेस विथ लॉट ऑफ डाइवर्स टू हेल्प यू अराउंड। डू चेक इट आउट। इवन दो हमने स्कूबा कर रखा था, हमें सी वॉक भी बहुत पसंद आया, क्योंकि स्कूबा से क्लियरर वाटर्स मिले यहाँ पे। सो द की इज अर्लियर यू गो अंडर वाटर द क्लियरर द वाटर्स विल बी। उसके बाद हम होटल वापस आके चेकआउट किए और हैवलॉक जेट्टी के लिए निकल गए टू कैच अप अ फेरी। तो अगला वीडियो आएगा नील आइलैंड का, जहाँ का पानी यहाँ से भी नीला है। सो हिट दैट सब्सक्राइब बटन एंड स्टे ट्यून्ड।